Friends, please subscribe my channel and video and like and share because it is my first video. If you will subscribe, if you will like, if you will share, then my heart pressure will be get up for next make the new video. अगर आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे और लाइक करेंगे तो मेरा मनोबल बढ़ेगा, मैं आगे आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बनाऊंगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को आज एक गज़ल सुनाना चाहता हूं जो मेरी बहुत ही पसंदीदा गज़ल है। अच्छी सूरत सबको प्यारी लगती है, अच्छी सूरत सबको प्यारी लगती है और उसके खातिर मारा मारी लगती है। सोच समझ कर आँख मिलाना ए भाई, मेकअप में बुढ़िया भी कवारी लगती है। इसीलिए मैं नज़र करता हूँ, ज़रा ध्यान दें। खंजर लिए जो आए हो, खंजर लिए जो आए हो, किस्मत है हमारी। खंजर लिए जो आए हो, किस्मत है हमारी। तुम कत्ल करो बस यही हसरत है हमारी। तुम कत्ल करो बस यही हसरत है हमारी। कोई पूछे ना मेरे दर्दे मोहब्बत की कहानी, कोई पूछे ना मेरे दर्दे मोहब्बत की कहानी, कोई पूछे ना मेरे दर्दे मोहब्बत की कहानी। मिलता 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 नहीं है चैन मुझे, ये हालत है हमारी। मिलता नहीं है चैन मुझे, ये हालत है हमारी। कि अर्ज जब उनसे इधर भी ज़रा देखो, कि अर्ज जब उनसे इधर भी ज़रा देखो, कि अर्ज जब उनसे इधर भी ज़रा देखो। फरमाने लगे वो तो, फरमाने लगे वो तो तबीयत है हमारी। फरमाने लगे वो तो तबीयत है हमारी। जब कत्ल करके मुझे जाने लगे, फरमाने लगे यूं। जब कत्ल मुझे कर चले, फरमाने लगे यूं। जब कत्ल मुझे कर चले, फरमाने लगे यूं।